अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये लीक ऐसी है और कस्टमर की शिकायत थी कि बार बार इसमें से गैस निकल जाती है। तो हमने पहले इसके इनडोर को चेक किया, वो तो ठीक था। तो अभी हमने इसके आउटडोर यूनिट को प्रेशर दिया, इसको चेक करने लगे हैं। तो इसको जब प्रेशर दिए तो खोल कर चेक किया तो ये सेक्शन वाला पाइप आप देख सकते हैं, इधर से लीकेज था। अभी हम आपको दिखाते हैं, ये इधर से पाइप लीकेज है। तो अभी हम इसको टांका लगाते हैं तो फिर रिपेयर करके आपको दिखाते हैं।